जिनको कफ कोल्ड है चाहे थोड़ा हो या ज्यादा, 10-10, 20-20 साल से लोग बोलते हैं साइनस साइनस है जी, कफ कोल्ड है जी, नाक टेढ़ा मेढ़ा हो गया है जी, छींक आती है जी, नज़ला बहुत है जी, दमा बहुत है जी, इनहेलर लेना पड़ता है जी, रात को सोते सोते सांस बंद हो जाती है, स्नोरिंग, स्लीप एपनिया, ये सब कफ रोग है और कुछ नहीं। साइनोसाइटिस, ब्रोंकाइटिस पर ये विकृत हो जाता तो फिर एक के बाद दूसरे इसके स्टेजेस है, लंग फाइब्रोसिस, सार्कोइडाइसिस, न जाने क्या क्या, लंबे लंबे श्वास ऐसे करते रहो, रुकना नहीं, श्वास भरते ऊपर, श्वास छोड़ते नीचे। जिनको कफ रोग दूर करने उनको खजूर पर उपवास करना। कुछ कहेंगे जी हमको तो डायबिटीज है, तो डायबिटीज है तो 2-2 खजूर खाओ, किसी ने कहा 100 ग्राम खाओ, 2 खजूर खाओ, खाली 100-200 ग्राम खाने की जरूरत नहीं है। फिर और भूख लगे तो थोड़ा चना खा सकते हैं, 25 ग्राम, बस ज्यादा नहीं। 25-50 ग्राम अनार खा सकते हैं और 100 ग्राम तक पपीता खा सकते हैं, बस। इसके अलावा कुछ खाना ही नहीं, छूना ही नहीं। 7 दिन के अंदर 50-50 साल पुराना अस्थमा, कफ, कोल्ड, सर्दी, जुकाम और खांसी किसी किसी को तो ठीक ही नहीं हो रही है। कोरोना के बाद तो जिद्दी खांसी आ गई है। लो 100% समाधान कफ कोल्ड का, कफ रोग।